बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ डॉक्टर दिया और मैं आप सबको होम्योपैथिक लेक्चर में खुशामदीद कहती हूँ। हमारे इस सेशन में जिसका नाम है सिंगल सिम्टम सिंगल रेमेडी। आज के हमारे सिम्टम है हमल के दौरान हिचकियाँ आना। ऐसी तमाम प्रेग्नेंट वुमेन जिनको हमल के दौरान हिचकियाँ आने की शदीद शिकायत हो और वो इस तकलीफ़ से गुज़र रही हों तो उनके लिए सिर्फ एक रेमेडी साइक्लामिन हमल के दौरान हिचकियाँ आने की तकलीफ़ को ख़त्म करती है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो दोस्तों के साथ शेयर करके इसे लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लग रही हैं। क्या इससे आपको सीखने के लिए कुछ मिल रहा है? और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो को वक्त पर मिल सके। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's